नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रामीर न्यूरोथेरेपी एक्सपर्ट। करीब 6 सेटिंग हो गई सर। हमारे पास में बॉडी बैलेंस और स्पाइन का जो एडजस्ट हमारे से ट्रीटमेंट लिया है। सर से बातचीत करते हैं, हमारा कैसा ट्रीटमेंट है, इनको कैसा लगा, फीडबैक लेते हैं। सर आप ये बताइए, जो आपने हमारे से 6 सेटिंग का ट्रीटमेंट लिया और आप कहाँ से आए हो, किसकी तैयारी कर रहे हो आप सर, और हमारा कैसा ट्रीटमेंट लगा बिना दवाई ने को भारी चीज़ें मशीनें की जरूरत है। सर आप शेयर करें एक बार बात। पहले तो मेरा नाम अनुज सिंह है और मैं गांव शामपुरा महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट हरियाणा से आया हूँ। और मैं यहाँ पे आया शुरू वाले दिन तब मेरे पैर भी छोटे बड़े थे और बॉडी बैलेंस पूरा बिगड़ा हुआ था। और फिर सर ने सिर्फ एक्सरसाइज से पूरा ठीक किया। अब पैर भी पूरे ठीक हैं और पूरा बैलेंस ठीक है और बॉडी भी पूरी रिलैक्स फील हो रहा है। अच्छा अच्छा। जो हमारा ट्रीटमेंट था बिना दवाई और कोई भारी मशीनें हमने यूज़ नहीं की, कोई मशीनें यूज़ नहीं करी, जो भी थी वो एक हाथ की कला थी। और अब वैसे कैसा लगा हमारे को, मतलब बहुत अच्छा है। ये सब चीज़ें सबको फॉलो करनी चाहिए। दोस्तों, हमारी राजस्थान में 2 ब्रांच है, डिस्ट्रिक्ट झुंझुनू के अंदर और तहसील चिड़ाव में। आपको धन को भी बचाए, आपको समय को भी बचाइए। काफ़ी फ़ोन आते हैं, करीब जयपुर से भी फ़ोन आते हैं, दिल्ली से फ़ोन आ रहे हैं। सर ऐसा है कि ऑलरेडी मेरे 2 ब्रांच चल रही हैं और एक भिवानी में है। तो सर मैं दिल्ली के अंदर वहाँ नहीं आ सकता, आप हमारी ब्रांच में बात करें, हमारी टीम से बात करें, आप ट्रीटमेंट लें और हमारा कुछ दबाव प्रेशर दे करके हम बॉडी को बैलेंस को बनाते हैं। और सर को आपने सुना भी होगा, आपने समझा भी होगा, थोड़ा सा बैलेंस अप डाउन, क्योंकि ये जो तैयारी कर रहे हैं वो 17-17, 18-18 घंटे बैठ करके ये तैयारी करते हैं। लैपटॉप में काम करना या मोबाइल में काम करना, ज़्यादा समय होने से गलत तरीके से उठना, गलत तरीके से बैठना, गलत तरीके से सोने की वजह से बॉडी बैलेंस सही नहीं बन पाता है। आप हमारी टीम से बात करें और हमारी भिवानी में भी ब्रांच है और 2 राजस्थान में। ठीक है सर, है। ठीक, बहुत बहुत धन्यवाद।